second and third sound of consonant Y। दोस्तों, अब तक हमने Y की पहली आवाज सीखी और Y की पहली आवाज थी य, पर Y को और दो आवाजें हैं। Y की दूसरी आवाज होती है ई, जो बहुतांश शब्दों में जब Y शब्द के आखिर में आता है तो उसकी आवाज होती है ई। उदाहरण BODY। BODY का उच्चारण होता है बॉडी। बॉडी मतलब शरीर। उसी प्रकार शब्द है COPY। शब्द का उच्चारण होगा कॉपी। कॉपी मतलब नकल करना। दोस्तों ध्यान दीजिए, Y की पहली आवाज य, Y की दूसरी आवाज ई और उसी प्रकार Y की तीसरी आवाज होती है I। ध्यान दीजिए, Y की तीसरी आवाज होती है I। चलिए कुछ शब्द देखते हैं जिनमें Y की तीसरी आवाज का उपयोग हुआ है। शब्द है FLY। FLY में Y की तीसरी आवाज मतलब I का उपयोग हुआ है और इसलिए FLY का उच्चारण होगा फ्लाई। फ्लाई मतलब उड़ना। उसी प्रकार SKY उच्चारण होगा स्काई। स्काई मतलब आकाश। CRY उच्चारण होगा क्राई। क्राई मतलब रोना। FLY उच्चारण होगा फ्लाई। फ्लाई मतलब उड़ना। FRY उच्चारण होगा फ्राई। फ्राई मतलब तलना। DRY उच्चारण होगा ड्राई। ड्राई मतलब सुखाना। SPY उच्चारण होगा स्पाई। स्पाई मतलब जासूस। GUY उच्चारण गाय। SHY उच्चारण शाय। TRY उच्चारण ट्राय। PLY उच्चारण प्लाय। SLY उच्चारण स्लाय। ALLY उच्चारण एलाय। दोस्तों, इस वीडियो में हमने Y की दूसरी और तीसरी आवाज सीखी। Y की दूसरी आवाज होती है ई। बॉडी, कॉपी, फ्लॉपी, अगली शब्दों में आने वाला आवाज ई। उसी प्रकार Y की तीसरी आवाज होती है आई। फ्लाई, क्राई, ट्राई, फ्लाई शब्दों में आने वाली आवाज आई। दोस्तों चलिए यह वीडियो दोबारा देखते हैं और Y इस अक्षर की पहली, दूसरी और तीसरी आवाजों से बने शब्द कैसे पढ़ने हैं वह सीखते हैं।